यही वो पिस्टन है भाई, छोटा वाला, जो बॉकेट को झुकाने का काम करता है। एक साइड झुकेगा और दूसरे साइड ये लेवल करता है। दोनों साइड जब लेवल हो जाता है तब बढ़िया मेरा लेवल होता है। ठीक है, देखो ये बूम है। और हाँ, दूसरे वीडियो में दिखाना भूल गया था, ये इसका गेज है। ये हाइड्रोलिक गेज है। ये है हाइड्रोलिक गेज, देखो D155A। और ये है हर